अगर आपकी खांसी कभी खत्म नहीं होने वाली कहानी जैसी लग रही है, तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। आप जानते हैं क्या करना है। सबसे पहले अपने नजदीकी किराने वाले के पास जाएं और थोड़ी मुलेठी ले आएं। इसे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लें। अब एक टुकड़ा मुलेठी, एक काली मिर्च और एक छोटा सा मिश्री का टुकड़ा लें। इस मिश्रण को दिन में 3 बार चबाएं। इसके रस को अपना जादू चलाने दें। देखते ही देखते आपकी खांसी गायब हो जाएगी। और ज्यादा ऐसे नुस्खों के लिए गोविंद आयुर्वेदा को सब्सक्राइब करना मत भूलना। स्वस्थ रहे, खुश रहे।